तो हाँ गाइज, हमने क्यूब को कर लिया स्क्रैम्बल। और अगर आपको अच्छे से ये सब सीखना है लेयर बाय लेयर वाइज, तो मैंने मेरे चैनल पर पहले से ही वीडियो को अपलोड करके रखा है, आप जाकर देख सकते हैं। तो हाँ गाइज, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पूरा का पूरा 3x3 रूबिक्स क्यूब आपको एक ही वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कैसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले तो बनाते हैं क्रॉस। तो हाँ गाइज, जैसा कि मैंने कहा था कि पहले हमें बनाना रहता है क्रॉस। तो क्रॉस बनाने के लिए पहले हमें एजेस चारों को इसके जगह पर लाना पड़ेगा। फर्स्ट ये एज मैच है सेंटर से अपने, अब ये वाले इस सेंटर से मैच करते हैं वाइट के। तो ये एज अपने सही जगह पर आ गया। अब उसके अपोजिट ये यहाँ पर है, तो इसको नीचे करके, यू को आगे करके, आर को पीछे करके, ऊपर करके, यू को आगे, ये अपने सही जगह पर, ये अपने सही जगह पर लाइन बन गया एक। अब ये जैसा कि आप देख सकते हैं ऑरेंज है, तो ऑरेंज इस साइड है, तो इसको आगे की तरफ रोटेट करके इसको ऊपर करके मैच कर देंगे सीधा। उसके बाद गाइस, जो हमारा एज बिगड़ गया उसको वापस अपने सही जगह पर ला सकते हैं। तो जैसा कि गाइस आप देख सकते हैं, यहाँ हाफ टी जैसा बन चुका है। अभी एक एज बाकी है बस। तो दूसरा वाला एज हमारा यहाँ पर है, ये अपने जगह पर तो ये सही है, लेकिन ये ट्विस्टेड है। तो उसके लिए आर को नीचे करते हैं, यू को आगे, एफ को एंटी क्लॉकवाइज, यू को वापस पीछे। तो जैसा कि गाइस आप देख सकते हैं कि हमारा चारों का चारों एज और प्लस दोनों मैच हो चुका है, बन चुका है। तो अब बारी है कॉर्नर्स की। कॉर्नर्स को वाइट वाइट, रेड रेड, ग्रीन ग्रीन, मतलब ये यहीं पर लगेगा। यू को आगे, आर को ऊपर, यू को पीछे, आर को नीचे, अपने सही जगह पर प्लेस हो गया। अब जैसा कि आप देख सकते हैं, ये यहाँ पर है, तो इसको यहाँ से बाहर निकालने के लिए ये यहाँ पर फिक्स नहीं होगा, ये यहाँ पर प्लेस नहीं होगा, इसका जगह गलत है। तो इसको यहाँ से निकालने के लिए आर को ऊपर, यू को आगे, आर को नीचे, ये यहाँ से निकल चुका। अब इसके सही जगह पर इसको प्लेस कर देंगे। इसका सही जगह पर है यहाँ वाइट वाइट, ग्रीन ग्रीन, ऑरेंज ऑरेंज। तो इसको आगे लेफ्ट हैंड साइड को ऊपर, यू को आगे, लेफ्ट हैंड साइड को नीचे, ये अपने सही जगह पर प्लेस हो चुका है। तो जैसा कि गाइज मैंने बताया था, आर को ऊपर, यू को आगे, आर को नीचे, ये यहाँ से हट गया, यहाँ पर आ गया। अब इसको इसके सही जगह पर फिक्स करते हैं। इसका सही जगह यहाँ पर है, तो आर यू आर प्राइम नहीं हुआ, आर यू आर प्राइम यू प्राइम, यू को इस साइड पीछे साइड, आर यू आर प्राइम। तो जैसा कि आप देख सकते हैं गाइस, ये अपने सही जगह पर फिक्स हो चुका है। अब बचा ये वाला कॉर्नर, तो आर को ऊपर, यू को आगे, आर को नीचे, यू को पीछे, नहीं अपने सही जगह पर फिक्स हुआ। सही जगह पर तो है, लेकिन ये ट्विस्टेड है, तो इसको सही करना पड़ेगा वापस से। आर यू आर प्राइम यू प्राइम, आर यू आर प्राइम यू प्राइम। तो जैसा कि गाइस आप देख सकते हैं, हमारा एक पूरा का पूरा लेयर सॉल्व हो चुका है। अब चलते हैं सेकंड लेयर की तरफ। सेकंड लेयर का तो फॉर्मूला मैंने दिया है, इस पे पूरा का पूरा सेपरेट वीडियो बना है सेकंड लेयर का, तो आप जाकर देख सकते हो। तो ये जाएगा यहाँ राइट साइड पर। तो राइट साइड में लेके जाने के लिए एल्गोरिथम है पुराने वीडियोस में, आप जाकर देख सकते हैं, चैनल पर चेक कीजिए तो आपको मिल जाएगा। तो ये जाएगा राइट में। राइट का एल्गोरिथम कुछ ऐसा है, यू को पीछे, आर को ऊपर, यू को आगे, आर को नीचे, यू को आगे, एफ को एंटी क्लॉकवाइज, यू को आगे, एफ को क्लॉकवाइज। तो जैसा कि आप देख सकते हैं गाइस, ये अपने सही जगह पर फिक्स हो चुका है। यहाँ पर था, यहाँ से यहाँ आ चुका है। अब चलते हैं सेकंड एज की तरफ। सेकंड एज यहाँ पर है, इसको पीछे, यू को पीछे, आर एल को ऊपर, यू को आगे, लेफ्ट हैंड साइड लेयर को नीचे, यू को आगे, एफ को क्लॉकवाइज, यू को पीछे, एफ को एंटी क्लॉकवाइज। ये अपने सही जगह पर प्लेस हो चुका है। अब चलते हैं नेक्स्ट एज की तरफ। नेक्स्ट एज यहाँ पर है, इसको मैच करते हैं
जाएगा ये लेफ़्ट साइड में। तो इसके लिए यू को पीछे, लेफ़्ट हैंड साइड लेयर को ऊपर, यू को आगे, लेफ़्ट हैंड साइड लेयर को नीचे, यू को आगे, फ्रंट को क्लॉकवाइज, यू को पीछे, फ्रंट को एंटी क्लॉकवाइज। वो भी मैच हो चुका है। अब बचा है ये वाला एज। तो ये एज को पहले हमें यहाँ से निकालना पड़ेगा, उसके बाद फिक्स होगा। तो पहले निकालते हैं कोई भी एल्गोरिथम लगा के। यू को पीछे, आर को ऊपर, यू को पीछे, आर को नीचे। तो यहाँ से निकल चुका है। अब ये यहाँ पर राइट साइड में प्लेस होगा। तो यू को आगे, आर को ऊपर, यू को पीछे, आर को नीचे, यू को पीछे, एफ को एंटी क्लॉकवाइज, यू को आगे, एफ को क्लॉकवाइज। तो हमारा सेकंड लेयर भी पूरी की पूरी तरह कंप्लीट हो चुका है। अब चलते हैं थर्ड लेयर की तरफ। तो थर्ड लेयर पे भी मैंने सेपरेट वीडियो बना के रखा है मेरे चैनल पे, आपको चाहिए तो जाकर आप देख सकते हैं, और अच्छे से उसमें एक्सप्लेन किया हुआ है। तो चलिए गाइस चलते हैं। यहाँ पर तो लाइन है, तो लाइन के लिए पहले हमें डॉट मिलेगा, फिर लाइन, फिर प्लस। पहले डॉट, फिर छोटा एल, फिर लाइन, फिर प्लस। 4 स्टेप्स मिलेंगे। एफ आर यू, आर प्राइम, यू प्राइम, एफ प्राइम। ये एल्गोरिथम लगाएंगे तो हमें मिल जाएगा प्लस। यहाँ तो मेरा पूरा यही क्यू भी सॉल्व हो चुका है। अब हमें ढूंढना है एज। एज मिला, कोई भी मैच नहीं है, तो पहले मैच करते हैं। ये देखिए 2 साइड का मैच है, तो एक को लेफ्ट में, एक को पीछे। आर यू टू, आर प्राइम प्राइम, आर यू टू, एल को ऊपर, यू को पीछे, आर को नीचे, यू को पीछे, लेफ्ट साइड लेयर को नीचे। ये मैच हो गया, ये मैच हो गया, ये मैच हो गया, ये मैच हो गया। ये मेरा तो कॉर्नर भी एक मैच है, एक ही कॉर्नर मैच है, तो उसको लेफ्ट साइड में रख के एज के लिए आपको ये वाला एल्गोरिथम अप्लाई करना है जो मैंने अभी अप्लाई किया। और कॉर्नर के लिए आर को ऊपर, यू को पीछे, लेफ्ट हैंड साइड को ऊपर, यू को आगे, आर को नीचे, यू को पीछे, लेफ्ट हैंड साइड लेयर को नीचे। एजेस मैच कीजिए, कॉर्नर्स देखिए, मैच हुआ नहीं मैच हुआ। एक बार अगेन, आर को ऊपर, यू को पीछे, आर लेफ्ट हैंड साइड को ऊपर, यू को आगे, राइट लेयर को नीचे, यू को पीछे, लेफ्ट हैंड साइड को नीचे। मैच करिए एज, वापस हो गया। तो अभी हमारा हो चुका है एज मैच। कॉर्नर भी अपने सही जगह पर आ चुका है, लेकिन ट्विस्टेड है। तो ट्विस्टेड के लिए राइट साइड लेयर को नीचे, डी को आगे, राइट साइड लेयर को ऊपर, डी को पीछे। 4 से 5 बार अप्लाई कीजिए जब तक येलो यहाँ टॉप पर नहीं आ जाता। तो अप्लाई करता हूँ और आपको बताता हूँ आगे क्या करना है। आर को नीचे, डी को आगे, आर को ऊपर, डी को पीछे, आर को नीचे, डी को आगे, आर को ऊपर, डी को पीछे। ये अपने सही जगह पर आ गया। तो इसको आगे की तरफ प्लेस करते हैं। ये ऐसे ही ये दोनों भी सॉल्व करते हैं, इसके सही जगह पर लाते हैं, और तब आपसे मिलते हैं फटाफट। ये भी अपने सही जगह पर मैच हो गया। इसको आगे, तो देखिए गाइस, जैसे कि मैं बताया था आपको, पूरा का पूरा क्यूब सॉल्व हो चुका है। तो हाँ गाइस, आज के वीडियो में बस इतना ही कुछ था। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं गाइस आपसे नेक्स्ट वीडियो में। देखने के लिए वीडियो को थैंक यू। मिलते हैं गाइस आपसे नेक्स्ट वीडियो में। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को।